ए गाइस, ये देखो मेरा उपू का कारनामा। ये जो पीछे देख रहे हो ना, माता रानी का फोटो है, उसमें जो माला चढ़ा हुआ है वो माला को पूरी तरह से तोड़ दिया गया है और लेके पकड़ के बैठी हुई है गुस्सा करके कि हाँ वहां से नहीं हटेंगे, ऐसा करके गुस्सा के बैठा है मेरा शुगा। देखिए अभी अगर हम इसको पकड़ने जाएंगे तो ये वहां से उड़ जाएगी। देखिए आपको दिखाते गए, देखिए देखिए उड़ गई ना। अब वहां से उड़ा है अपा। देखिए मिलते हैं गाइस नेक्स्ट